सभी को मेरा नमस्कार। तो आप कैसे हैं? हम आशा करते हैं आप स्वस्थ और खुश होंगे। आइए हम आपको रोज़ की तरह आपको जड़ी बूटी से संबंधित जानकारी बता रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप अवश्य कर लें। हम आपको मुख्य जानकारी ही बताते हैं। आज हम आपको निस्वार का पौधे के वृक्ष के बारे में बताने जा रहे हैं। इनका नाम गांव के भाषा में निस्वार कहते हैं। इनका पत्ते के हर बीमारियों में दिया जाता है। इसे खांसी, सर्दी, दम्मा में उपयोग किया हुआ है जो बता रहे हैं। ज़्यादा लोग ठीक हुए हैं। इनका पत्तों का उपयोग काढ़ा बनाकर किया जाता है। पहले आप इनके पत्ते को तोड़ें, फिर एक मुट्ठी पत्ते को कढ़ाई में डालें, उसमें 3 गिलास पानी दें और चूल्हे पर रख दें। गैस चूल्हा का भी उपयोग कर सकते हैं और इसे चाय की तरह खौला लें। इनके बाद 1 गिलास पानी जब हो जाए फिर इसे उतार लें। जब गुनगुना हो जाए तब इनका उपयोग आप कर सकते हैं। अगर आप काढ़ा ना बना सके तो इनके पत्तों को लें और उसमें कुछ काली मिर्च मिलाकर पीसकर रख लें और इसे खांसी वाले व्यक्तियों को खिला दें। इनसे खांसी ठीक हो जाती है। किसी भी तरह की खांसी हो या सर्दी हो या फिर आपको दम्मा हो, ये जैसा भी बीमारी हो, उसमें निस्वार का पौधा, इनका पत्ता का उपयोग करने से ये एकदम जड़ से ख़त्म कर डालता है। ये सभी बीमारी जड़ से गायब कर देता है। और अगर बुखार हो तो भी आप इनका उपयोग कर सकते हैं, उनमें भी ये राहत देती है। जो भी बच्चे को 6 महीने का हो या 2 महीने का हो, बच्चे को उल्टी हो तो बच्चे की माँ को इसे पत्ते को पिलाएं। इससे आपका बच्चों को दूध पीने से बच्चा स्वस्थ हो जाएगा। अगर आपको शरीर में दर्द हो तो इनके पत्तों को लाकर पत्ते को गर्म करके जहाँ जहाँ शरीर में दर्द हो वहाँ वहाँ आप रखें। कुछ देर बाद इनको पर सेकते रहें, बाद में हटा लें तो आपको दर्द गायब हो जाएगा। ये सभी बीमारियों पर इनका उपयोग किया गया है। यह एक बढ़िया और बेहतरीन दवा है। आप एक बार अवश्य उपयोग करें और आजमाकर देखें। इनसे आपको खुद ही पता चल जाएगा इनका कितने गुण हैं। और ख़ास बात, अपने घर या ज़मीन पर एक वृक्ष या पौधा अवश्य लगाएं। इनके गाछ देखिए, इनके गाछ कम से कम 7-8 फीट लंबा होते हैं और इनके पत्ते छुरी के जैसे लंबे लंबे होते हैं। इनके वृक्ष जंगलों में, पहाड़ियों में और रोड के किनारों में बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। और जहाँ तहाँ इनके गाछ हो जाते हैं। ये जहाँ तहाँ हो जाता है। जहाँ भी आपको ऐसे वृक्ष दिख जाएं तो इनको अवश्य ले आएं। इनके गाछ ध्यान से देखें, इनके गाछ बहुत लंबे होते हैं। देखिए इनके पत्तों को गौर से देखिए। इसमें 5 पत्ते होते हैं, किसी में 3 पत्ते होते हैं और ये इसी तरह डालों में चिपके होते हैं। देखिए इनके पत्तों को, ये इसी तरह दिखते हैं। इनको गौर से एक बार आप समझ जाएं और देख लें। देखिए इन गाछों को, ये बहुत लंबे हैं, बहुत 7-8 फीट के होंगे नीचे से और ये मोटे भी होते हैं। आइए हम आपको जूम करके इन पत्तों को दिखाते हैं। ये पत्ते देखने में इस तरह के हैं। इन्हें आप गौर से देखें। देखिए इन वृक्षों में, इस पौधों में भी फूल पाए जाते हैं। इनके फूल
कुछ नीले प्रकार के हैं, छोटे छोटे होते हैं और इसी से धीरे धीरे इनमें फर भी लगते हैं। गांव के क्षेत्र में इनको लोगों ने बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं और अपने बच्चे को इन्हीं का काढ़ा बना कर देते हैं। कुछ व्यक्ति इनके पत्ते को सुखाकर और पीसकर इनके गोली बनाकर रख लेते हैं और इनमें मरीच डालकर इनको जब भी बीमार कोई पड़ते हैं तो इनमें उपयोग किया जा सकता है और उनके रोग दूर हो जाते हैं। इनके पत्ते को साधु संत बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं। इनको हम पीते हुए देखे हैं। साधु संत इनके बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं। कभी भी खांसी हो जाए या सर्दी हो जाए तो इन्हें उपयोग करते हैं और इसे कूट कर पीस कर रख भी लेते हैं और जब भी कभी दिक्कत होती है तो इन्हें उपयोग करते हैं। देखिए इनके पत्ते को, ये इनमें 5 पत्ते हैं। ये इसी तरह के दिखते हैं। किसी किसी में 3 पत्ते भी दिखते हैं और किसी किसी में 5 भी दिखते हैं। इनमें इस गाछों में इसी तरह के पत्ते पाए जाते हैं। ये जड़ी बहुत ही पुराना है। हम इनको बताना नहीं चाहते थे पर हम देखे कि ये बहुत ही कम पाए जाते हैं। लोग इनको बहुत कम जानते हैं पर इनके फ़ायदे बहुत हैं, इसलिए हम आपको ये वीडियो में बता रहे हैं। इनका उपयोग आप अवश्य करें।